Hey guys, welcome back to my channel Success Engineering Official. So as I told you in my previous tutorial, we will see how to do the drafting for this return duct. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें ताकि अगली आने वाली हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो आप देख सकते हैं ये मैंने डक्ट ड्रॉ किया ऑलरेडी, सिंगल लाइन ड्राइंग। तो अभी हमें इसका ड्राफ्टिंग करना है और इसका साइजिंग भी मैंने ऑलरेडी कर लिया है, डक्ट डिज़ाइन कर लिया है। अभी ड्राफ्टिंग करना है। तो ड्राफ्टिंग करने के लिए हमें सबसे पहले इसको पॉलीलाइन को हमें एक्सप्लोड करना पड़ेगा। तो सबसे पहले हम सेलेक्ट कर लेते हैं पूरे पॉलीलाइन को। प्लीज सेलेक्ट करने के बाद हमें इसको एक्सप्लोड करना पड़ेगा। एक्सप्लोड करने के लिए सिंपल कमांड है एक्स इंटर करते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे एक्सप्लोड हो चुका है। तो शॉर्टकट की फॉर एक्सप्लोड कमांड इज एक्स, सिंपली प्रेस एंटर। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका रिटर्न डक्ट का विड्थ है 900। सो इसको ऑफसेट कर लेंगे। ऑफसेट 900 डिवाइडेड बाई 2 each side। ऑफसेट 900 डिवाइडेड बाई 2। इसका विड्थ 400। सो इसको भी ऑफसेट कर लेते हैं 200 each side। this side 200 and this side 200। टेक्स्ट को हम थोड़ा मूव कर लेते हैं नीचे की तरफ। ओके, विजुअल लाइन पे रेज कर देते हैं। उसके बाद इसको ट्रिम कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं मैंने ये ब्रांच को ड्रॉ कर लिया है। ये टेक्स्ट को हमें यहाँ से मूव करना पड़ेगा क्योंकि ये यहाँ पे अच्छा नहीं है। तो आपको यहाँ पे कर देते हैं, इसको यहाँ प्लेस कर देते हैं, नहीं तो यहाँ प्लेस कर देते हैं। ओके, अभी हमें इसको शूनेक ड्रॉ करना पड़ेगा। तो आप देख सकते हैं इसका फ्लो डायरेक्शन ये डायरेक्शन में है। तो आपको शूनेक इधर की तरफ ड्रॉ करना पड़ेगा। इसको थोड़ा मूव कर लेते हैं नीचे। यहाँ से ऑफसेट ले लेंगे 100 mm एंड दिस आल्सो 100। यहाँ पे सिंपली देख सकते हैं यहाँ मैंने ऑर्थो को ऑन नहीं किया था तो ये थोड़ा लाइन मूव हो चुका है। तो अभी हमें यहाँ पे सिंपली एक लाइन ड्रॉ करना है। ये लाइन से ये पॉइंट तक मैच कर लेंगे। ओके, ये एक्स्ट्रा लाइन को ट्रिम कर देंगे, इसको इरेज कर देंगे, इसको भी इरेज कर देंगे, इसको एक्सटेंड कर लेंगे यहाँ तक, इसको ट्रिम कर लेंगे। एक्स्ट्रा लाइन को ट्रिम करने के बाद आपको सिंपली यार इसको भी ट्रिम करना पड़ेगा। तो आप देख सकते हैं मैंने शू नेक ड्रॉ कर लिया है। अभी यहाँ पे रिड्यूसर चाहिए तो यहाँ पे सिंपली एक लाइन ड्रॉ करेंगे। इसको मैच कर लेते हैं, इसको मूव करेंगे। मिनिमम 100 mm डिस्टेंस हम रखते हैं फिटिंग टू फिटिंग। सो 100 mm यहाँ से कर लेते हैं। इंट्रोड्यूसर के डिस्टेंस हम 650 लेते हैं। सो ऑफसेट यहाँ से 650। तो आप देख सकते हैं यहाँ मैंने 650 ले लिया है। अभी इसका डक्ट साइज आप देख सकते हैं 650 है। सो इसको पहले ट्रिम कर लेते हैं।
सिंपली इसको ऑफसेट करेंगे 650 डिवाइडेड बाई 2। सिंपली यहाँ से ये पॉइंट से ये पॉइंट तक लाइन ड्रॉ कर लेंगे, ये पॉइंट से ये पॉइंट तक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। एक्स्ट्रा लाइन को ट्रिम कर देंगे। सो DR देख सकते हैं मैंने एक्स्ट्रा लाइन को ट्रिम कर लिया है। ट्रिम करने के बाद अभी ये ब्रांच को हम ड्रॉ कर लेते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं 250, 250 बाई 250 ऑफसेट 250 बाई 2। इसको ट्रिम कर लेंगे हम। ट्रिम करने के बाद बीच वाले लाइन को इरेज कर देंगे। इरेज करने के बाद आपको यहाँ पे एक लाइन लेना है, सिंपली यहाँ से है। उसके बाद इसको मूव करना है 100 mm, देन ऑफसेट इज 650। ये टेक्स्ट को भी हम मूव कर लेते हैं। इसको ये रहने देते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने रिड्यूसर यहाँ पे ऑफसेट कर लिया है। अभी इसको ट्रिम कर देंगे, ये लाइन को ट्रिम कर देंगे। ट्रिम करने के बाद आप देख सकते हैं ये डक्ट का साइज कितना है, 600। यहाँ पे ऑफसेट करना है 300 ईच साइड। फिर यहाँ से एक लाइन ड्रॉ करना है, ये पॉइंट से ये पॉइंट तक, ये पॉइंट से ये पॉइंट तक। एक्स्ट्रा लाइन को ट्रिम कर लेना है। हम ये ब्रांच को ड्रॉ कर लेते हैं। तो ये ब्रांच 350 है, सो ऑफसेट करेंगे 350 डिवाइडेड बाई 2 ऑफसेट इस साइड। एक्स्ट्रा लाइन को ट्रिम कर देंगे, बीच वाली लाइन को इरेज कर देंगे। इरेज करने के बाद आपको ये डक्ट का साइज आप देख सकते हैं यहाँ 500 है। यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ करते हैं। लाइन ड्रॉ करने के बाद 100 में मूव करेंगे। यहाँ से ऑफसेट 650 लेने के बाद आपको सिंपली एक सेंटर लाइन ड्रॉ करेंगे। ओके, आप देख सकते हैं ये डक्ट का साइज है 500। इसको ऑफसेट करेंगे 250। यहाँ से यहाँ तक एक लाइन ड्रॉ करेंगे। ट्रिम कर लेंगे। ये ब्रांच को भी ड्रॉ कर लेते हैं। 300 है इसका विड्थ, सो ऑफसेट 150 साइड। तो लाइन को ट्रिम कर लेंगे। लाइन ड्रॉ करेंगे यहाँ से लेके यहाँ तक। उसके बाद इसको मूव कर लेते हैं 100 mm नीचे, 100 mm डाउन। इन ऑफसेट यहाँ पे ले लेंगे आपको थोड़ा मूव कर लेते हैं नीचे। ये टेक्स्ट को हम थोड़ा इधर मूव कर लेते हैं यहाँ पे। इसको थोड़ा नीचे की तरफ मूव कर लेते हैं। ओके, देन ये
ब्रांच को भी थोड़ा नीचे मूव कर लेते हैं। यहाँ से ऑफसेट ले लेंगे, यहाँ से 500, ये स्मॉल साइज है तो रिड्यूसर 500 ले लेते हैं। यहाँ पे ये देख सकते हैं ये डक का साइज 450 है, तो यहाँ से हम क्या करेंगे, सबसे पहले इसको ट्रिम कर लेते हैं। ट्रिम करने के बाद यहाँ ऑफसेट कर लेते हैं 450 डिवाइडेड बाई 2, ऑफसेट कर लेंगे। यहाँ से लेके यहाँ तक 30 पॉइंट टू 30 पॉइंट सिंपली लाइन ड्रॉ करेंगे, ट्रिम कर लेंगे। बीच वाली लाइन को इरेज कर देंगे। इसको थोड़ा और नीचे मूव कर लेते हैं, टेक्स्ट को भी नीचे मूव कर लेते हैं। आप देख सकते हैं इसका विड्थ है, ये ब्रांच का 300, सो ऑफसेट कर लेंगे 150 ईच साइड। इरेज कर लेंगे, सिंपली इसको ट्रिम कर लेंगे। ट्रिम करने के बाद दूसरा एक और लाइन यहाँ पे ड्रॉ करेंगे रिड्यूसर के लिए। सो सिंपली 100 mm डाउन, देन ऑफसेट इज 500 और रिड्यूसर लेंथ ट्रिम कर लेंगे। अभी चेक कर लेते हैं यहाँ पे 450, ये डक का साइज है 450। इसको टेक्स्ट को मूव करना पड़ेगा यहाँ पे। ओके, यहाँ पे 500 हो गया। 500 के बाद ये आपका ये ब्रांच आ गया। उसके बाद 450 और 400 यहाँ पे आ जाते हैं। ये आप देख सकते हैं, इधर से हम ड्रॉ कर लेते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे 250/250 है, तो इसको ऑफसेट करेंगे। ऑफसेट 250 डिवाइडेड बाई 2, दिस साइड 250 एंड दिस साइड 250। इसको भी 250 ऑफसेट कर लेते हैं, 250 एंड देन 250। हम क्या करेंगे, सिंपली इसको ट्रिम कर देंगे। ओके, बीच वाले लाइन को इरेज कर देंगे। इरेज करने के बाद यहाँ पे एल्बो ड्रॉ कर लेंगे। फिलेट रेडियस 150, देन ऑफसेट इज 250। सिंपली इसको एक्सटेंड कर देंगे, यहाँ से ज्वाइन कर देंगे, ट्रिम कर लेंगे। देन यहाँ से दिस पॉइंट टू दिस पॉइंट एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे सिंपली। ये एल्बो आपका क्रिएट हो चुका है।
ओके, अभी यह ब्रांच पे चलते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं रिटर्न यार, इसको मूव कर लेते हैं नीचे की तरफ। ये ब्रांच थोड़ी ज़्यादा डिस्टेंस पे है तो नीचे मूव कर लेते हैं। यहाँ पे 400 विड्थ है, हाइट इज़ 200, सो ऑफसेट इज़ 200 ईच साइड। एक्स्ट्रा लाइन को ट्रिम कर देंगे, बीच वाली लाइन को इरेज कर देंगे। ओके, ओके, इसका शोनेक भी ड्रॉ कर लेते हैं। ऑफसेट 100 mm, दिस साइड एंड दिस साइड। सिंपली यहाँ से लेके यहाँ तक एक लाइन ड्रॉ करेंगे, एक्स्ट्रा लाइन को ट्रिम कर लेंगे। ओके, इसको इरेज कर देंगे। ओके, तो अभी ये कितना हो जाएगा आपको 680 432, तो 680 प्लस 432 1112। आपका ये 1112 350 बाई 350। टेक्स्ट को थोड़ा मूव कर लेते हैं इधर की तरफ, ये लोग को भी मूव कर लेते हैं। तो 350 बाई 350। अभी हम क्या करेंगे, यहाँ से सिंपली एक लाइन ड्रॉ करेंगे। ओके, इसको इरेज कर देते हैं। हम सिंपली क्या करेंगे, यहाँ से एक लाइन ड्रॉ करेंगे यहाँ तक। उसके बाद इसको मूव कर लेंगे हम 300। ओके, देन रिड्यूसर 550। ओके, देन अभी हमको 350 चाहिए। आपका ये डक था 250, तो आपको यहाँ पे 50-50 ईच साइड आपको ऑफसेट करना पड़ेगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे इसके विड्थ है आपको 250, सो 50-50 ईच साइड ऑफसेट करना पड़ेगा। सो ऑफसेट 50 mm दिस साइड एंड 50 mm दिस साइड। सिंपली यहाँ से एक लाइन ड्रॉ करेंगे, ये इसको एक्सटेंड कर लेंगे पहले। इसको एक्सटेंड करने के बाद आपको ये पॉइंट से लेके ये पॉइंट तक लाइन ड्रॉ करना है। रिड्यूसर के लिए सिंपली एक्स्ट्रा लाइन को ट्रिम कर देना है। ओके, उसके बाद आपको यहाँ पे 300, ये ब्रांच 300 बाई 300 है, इसको भी ड्रॉ कर लेते हैं। इसको थोड़ा नीचे मूव कर लेते हैं, ये लाइन को भी थोड़ा नीचे मूव कर लेते हैं। ऑफसेट करेंगे 150 दिस साइड एंड 150 दिस साइड। इसको ट्रिम कर लेंगे। इस इंटर वाले लाइन को इरेज कर देंगे। इरेज करने के बाद आपको शू नेक ड्रॉ करना है इसका, तो ऑफसेट 100 दिस साइड 100। ओके, सिंपली लाइन ड्रॉ करना है, इसको इरेज कर देना है, ट्रिम कर लेना है एक्स्ट्रा लाइन को। ओके, तो आप देख सकते हैं ये 350 बाई 350। देन आपको 1112 में आपको 674 ऐड करना है, तो 674 1786।
1786। आपको यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ कर लेते हैं, यहाँ से लेके यहाँ तक। उसके बाद इसको मूव कर लेते हैं 200। उसके बाद आपको यहाँ पे रिड्यूसर ड्रॉ करना है। सो 550 के बाद आपको ये डक्ट साइज आपको हो जाएगा 450। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये ऑलरेडी 450 है। ओके, तो अभी हम क्या करेंगे, इसको एक्सटेंड कर लेंगे, इसको इरेज कर देंगे। इरेज करने के बाद हम ट्रिम कर लेंगे। ओके, इसको एक्सटेंड कर लेंगे। ओके, अभी आपको यहाँ रिड्यूसर ड्रॉ करना है, तो सिंपली ये पॉइंट से लेके ये पॉइंट तक लाइन ड्रॉ करेंगे। लाइन ड्रॉ करने के बाद हम एक्स्ट्रा लाइन को ट्रिम कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं मैंने रिटर्न डक्ट का ड्राफ्टिंग कर लिया है ऑलरेडी। इसका भी शू नेक ड्रॉ करना है अभी, तो आप सेट कर लेते हैं 100 mm दिस साइड एंड दिस साइड इज 100 mm। फिर लाइन ड्रॉ करेंगे, इसको इरेज कर देंगे। इसका भी शू नेक ड्रॉ कर लेते हैं। इसका भी शू नेक ड्रॉ कर लेते हैं। ऑफसेट 100। ओके, इसका भी शू नेक ड्रॉ कर लेते हैं। ऑफसेट 100, इस साइड 100। सिंपली लाइन ड्रॉ करेंगे यहाँ से लेके यहाँ तक। एक्स्ट्रा लाइन को ट्रिम कर लेंगे, इसको इरेज कर देंगे। ओके, तो आप देख सकते हैं मैंने रिटर्न डक्ट का ड्राफ्टिंग कर लिया ऑलरेडी। अभी हमें ग्रिल प्लेस करना है, तो ग्रिल के लिए ग्रिल ड्रॉ करना पड़ेगा। ग्रिल है तो वायर मेश हम प्लेस कर देते हैं सिंपली यहाँ पे। यहाँ पे जाना पड़ेगा, आप देख सकते हैं यहाँ पे रिटर्न ईयर डिफ्यूजर, रिटर्न ईयर ग्रिल, सप्लायर ग्रिल, रिटर्न ईयर ग्रिल। आपको रिटर्न ईयर ग्रिल सेलेक्ट करना पड़ेगा यहाँ से, लेयर इसी रिटर्न ईयर ग्रिल। तो आप रिटर्न ईयर ग्रिल एक्चुअली यहाँ पे 250 है, सो हम 50 mm एक्स्ट्रा रखते हैं एक्चुअली। सो यहाँ पे रेक्टेंगल ड्रॉ करते हैं हम। डी लेंथ इज 25 एंड विड्थ इज 350। सिंपली हम क्या करेंगे, इसके सेंटर से
यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ करेंगे सिंपली बिटवीन दिस 2 पॉइंट। हम एक लाइन ड्रॉ करेंगे, इसको मूव करेंगे, एरो पहले ड्रॉ कर लेते हैं, लीडर लाइन। ओके, इसको मूव करेंगे यहाँ से, इसको सेंटर से मूव करके यहाँ प्लेस कर देंगे। प्लेस करने के बाद एक्स्ट्रा लाइन को आपको ट्रिम कर लेना है, इसको इरेज कर देंगे। देख सकते हैं यहाँ पे रिटर्न एयर ग्रिल मैंने प्लेस कर लिया है। अब ये 400 है तो इसके लिए भी अलग से ड्रॉ करना पड़ेगा। बाई 500 यहाँ से एक लाइन ड्रॉ कर लेते हैं, दोनों के बीच से एक लाइन ड्रॉ कर लिया। फिर यहाँ से इसको मूव करके यहाँ प्लेस कर देते हैं, इसको इरेज कर लेते हैं। ओके, इसको कॉपी करके यहाँ प्लेस कर देते हैं। ओके, हम चलते हैं यहाँ पे। तो 300 तो हमें 400 का ड्रॉ करना पड़ेगा। 20 इंटर 25 देन 400, लाइन ड्रॉ करेंगे बिटवीन दिस 2 पॉइंट, इसको मूव करना पड़ेगा। इसको मूव करके हम सिंपली यहाँ पे प्लेस कर देते हैं, इरेज कर लेते हैं। ओके, अभी चलते हैं यहाँ पे। तो आप देख सकते हैं इसका विड्थ आपको 400 है तो 500 का ड्रॉ करना पड़ेगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ मैंने ऑलरेडी 500 का ग्रिल लगाया है। यहाँ पे इसको कॉपी कर लेंगे सीधा यहाँ से। कॉपी करने के बाद इसको चलते हैं यहाँ पे प्लेस कर देते हैं। मिड बिटवीन 2 पॉइंट, ये पॉइंट और ये पॉइंट के बीच में प्लेस करती है। ओके, अभी ये साइड का ड्रॉ कर लेते हैं। ये देख सकते हैं आप 250 शो 350 के लिए आपको 250 350 ये है। यहाँ से कॉपी कर लेते हैं। ओके, यहाँ से कॉपी करके आपको यहाँ प्लेस कर देना है मिड बिटवीन 2 पॉइंट, यहाँ प्लेस कर दिए। अभी इसको मूव कर लेते हैं, एरो को मूव करना पड़ेगा। इसको मिरर करना पड़ेगा, मिरर कर लेते हैं। यस, मैंने प्लेस कर लिया है। अभी 350 यहाँ है तो 450 का ड्रॉ करना पड़ेगा यहाँ पे। देन 450
दिस पॉइंट टू दिस पॉइंट प्लेस कर दिए। एक्चुअली दिस एरो लीडर लाइन हमें एरो थोड़ा छोटा ड्रॉ करना है, तो हम चलिए एरो यहाँ से ड्रॉ कर लेते हैं पॉली लाइन से। PL then width is 0 and this width is 25, then width again width is 2 mm, then 2 mm। ओके, थोड़ा छोटा ड्रॉ कर लिया है, तो इसको मूव कर देते हैं यहाँ से यहाँ पे, इसको कॉपी कर लेते हैं। अरे कमांड 4। ओके, तो अभी हम यहाँ पे चलते हैं। तो और 300, सो इसका विड्थ है 300, तो हम 400 को ड्रॉ करना है। यहाँ पे ऑलरेडी ड्रॉ किया हुआ है, तो इसे कॉपी कर लेते हैं। एरो कॉपी कर लेते हैं यहाँ से। ओके, अभी ये इसका विड्थ कितना है 300, तो हमें 400 का चाहिए। सेम इसी को कॉपी कर लेते हैं यहाँ से। सेम बार बार ड्रॉ नहीं करना है, जस्ट सिंपली कॉपी पेस्ट करना है। ऐसे लेके यहाँ तक। ओके, एक्स्ट्रा लाइन को ट्रिम कर लेते हैं। तो गाइस आप देख सकते हैं मैंने रिटर्न या डक्ट भी कंप्लीट कर लिया है। अभी यहाँ पे आपको प्लेस करनी है, अभी 400 चाहिए, तो इसको भी कॉपी कर लेते हैं यहाँ से। ओके, तो ऑलरेडी मैंने रिटर्न या डक्ट को डिज़ाइन कर लिया। अभी यहाँ पे राइजर को डिज़ाइन करेंगे। तो राइजर आप देख सकते हैं 900 बाई 450, तो इसको सिंपली एक्सटेंड करेंगे यहाँ से लेके यहाँ तक, यहाँ से लेके यहाँ तक। ओके, इसको ए लाइन्स के पहले लाइन इसको एक्सटेंड कर लेंगे, इसको एक्सटेंड कर लेंगे यहाँ तक। ओके, अभी विड्थ देख सकते हैं 450 है, सो यहाँ से 450 ऑफसेट करेंगे। द सेम देन एक्सटेंड अगेन। अभी सिंपली एक लाइन ड्रॉ करना है आपको यहाँ से लेके यहाँ तक। रिटर्न ईयर का सिंबल है, सिंपली वन लाइन ड्रॉ करते हैं। अभी एक्स्ट्रा लाइन को ट्रिम कर देंगे। ओके, एंड ऑफसेट दिस एल्बो को ऑफसेट 150, शॉर्ट रन एल्बो आप देख सकते हैं मैंने ड्रॉ कर लिया है ऑलरेडी। इसको यहाँ तक, इसको नीचे कर लेते हैं यहाँ तक। सिंपली यहाँ से लेके यहाँ तक लाइन ड्रॉ कर लेते हैं। ओके, अब अभी क्या करेंगे, यहाँ से इसको कॉपी कर लेंगे, ये डक्ट को कॉपी कर लेंगे। सिंपली यहाँ से हम ये कॉर्नर से ये कॉर्नर प्लेस कर देते हैं। तो आप
देख सकते हैं ये राइजर ऑलरेडी ऊपर आ चुका है यहाँ पे। तो अभी हमें यहाँ से सिंपली डक्ट को ड्रॉ करना है। ओके, इसका विड्थ चेक कर लेते हैं 900, इसका विड्थ है 1000। तो गाइज आप देख सकते हैं मैंने रिटर्न डक्ट का डिजाइनिंग कर लिया है ऑलरेडी। तो सप्लाई एंड रिटर्न डक्ट साइज ऑलरेडी कंप्लीट हो चुका है ये प्रोजेक्ट के लिए। तो नेक्स्ट ट्यूटोरियल में हम देखेंगे वॉल्यूम कंट्रोल डंपर कैसे प्लेस करते हैं और वीएवी। उसके बाद हम मशीन प्लेसमेंट, यहाँ पे मशीन को प्लेस करेंगे जैसे डीएक्स पैकेज यूनिट। सो आई होप कि हमारा वीडियो आपको पसंद आया होगा। सो हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि अगली आने वाली हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो। थैंक यू, बाय बाय।